कंप्यूटर में अलग अलग तरीके के प्रॉब्लम आते रहते हैं। पिछले 20 साल से काम में कर रहे हैं कंप्यूटर लैपटॉप रिपेयरिंग का, कभी उसमें ये प्रॉब्लम आता है, कभी ये प्रॉब्लम आता है। तो मेन चीज़ ये है ना कि प्रॉब्लम डायग्नोज करना, उसको सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोर्स कहीं से किए हो लेकिन आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना नहीं आता है तो आपको कोर्स करना बेकार दोस्तों है। तो एक्सपीरियंस के अनुसार बताता हूँ। देखिए, एक कस्टमर थे, उनके पास कंप्यूटर लगा हुआ था और उसके बाद जो है स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा था। मैं जाके चेक किया हूँ, चेकने के बाद में तो ये वाला तार लगा हुआ था, ये तार था और तार के अंदर से देखिए ये जो पार्ट दिया हुआ ना, ये स्टूडियो पिन दिया हुआ है, ये जो है टूटा हुआ था। देखिए दोस्तों, ये टूटा हुआ था। उसके बाद जो है ये काम नहीं कर रहा था। फिर क्या, मार्केट से जा करके मैं नया तार लेकर आया और लाने के बाद में जो ये मदरबोर्ड होता है, देखिए दोस्तों ये मदरबोर्ड है। मदरबोर्ड में ये 3 पिन होता है, एक ये रेड वाला होता है, एक ग्रीन वाला होता है, ब्लू वाला होता है। जो स्पीकर का आउटपुट होता है वो हम ग्रीन वाला लगाते हैं, इसी से हमको स्पीकर का आउटपुट आता है और इससे माइक आता है और ईयर का होता है। इसका हम इस्तेमाल कम करते हैं, हम मेनली जो है ग्रीन वाले का इस्तेमाल ज़्यादा कर लेते हैं। तो क्या दोस्तों, ये जो पिन लगा हुआ था पहले, मान लीजिए एक स्कूल में लगा हुआ था, तो क्या हुआ था, ये किसी ने पिन यहाँ लगाया, ऐसे पिन लगाया था, पिन लग गया ये और लगा खींचने के चक्कर में इसको तोड़ दिया। तो इस जो स्टूडियो पिन का ये चीज़ था ना, इसका जो पार्ट है ना, पार्ट टूट करके जो है इसी हरे वाले में लटका हुआ था। तो मैं जाकर तार लेकर आया हूँ, खरीद करके नया तार लेकर आया और लगाने के बाद में फिर इसके अंदर लगा रहा था तो इसके अंदर घुस ही नहीं रहा था, ये इसके अंदर स्टूडियो में घुस नहीं रहा था। तो मैंने ट्राई किया निकालने के लिए कि भाई निकल जाए इसके, तो अंदर पड़ा हुआ है, टूट गया। तो ये ऑप्शन ये है कि इसको जाके पूरा डिसोल्डिंग कराऊं, इसको निकालूं, फिर उसके बाद जाकर दूसरा ये लगवाऊं, तब जब काम करेगा, ये ऑप्शन है। मैं तो ठीक है यार, ये काम नहीं कर रहा, कुछ क्या हुआ। इसका जो फ्रंट वाला स्पीकर था, जो फ्रंट के जो पोर्ट दिया लगाने के लिए कैबिनेट के अंदर, मैं सोचा उसको जो है वहाँ लगा दूँ, ये वहाँ लगा दूँ, स्पीकर ऑफ हो जाए। तो जो कि आगे लगा रहा था तभी आवाज़, क्यों नहीं लगा रहा था, आवाज़ आ रहा था क्योंकि इसके अंदर कुछ लगा हुआ था, इसके पीछे वाले के अंदर। तो क्या वो सेंस ही नहीं कर रहा था, तो अभी स्पीकर काम नहीं कर रहा था। मैं बोला भैया इसको मदरबोर्ड निकालूंगा, खोलूंगा, उसके बाद इसको डिस्कनेक्ट करूंगा, बहुत सारा फॉर्मेलिटी हो जाए निकालने के लिए। तो मार्केट के अंदर आजकल ना देखिए इस प्रकार से जो है ये ऑडियो कार्ड आता है, दिखा रहा हूँ सिंपल तरीके से। ये देखिए ऑडियो कार्ड है ये, और ऑडियो कार्ड एक साइड यूएसबी दिया हुआ है ये, और इस साइड देखिए ये स्पीकर का ऑप्शन दिया हुआ है। ये मिलता है मुझे मोटा मोटी जो है 100 रुपये का मिलेगा, मार्केट के अंदर आपको मिलेगा 100 रुपये का। तो मैं मार्केट में गया और ला करके जो है कस्टमर को मैंने एक जो है सोल्यूशन दे दिया कि भैया इसको जो है ऐसे सिंपल यूएसबी में लगा दीजिए, ये 2 आउटपुट पड़ा हुआ है, इसको भूल जाइए, और जो आपका स्पीकर वाला ये नया वाला आया हुआ है उसको आप जो है इसमें लगा दीजिए और लगा करके है जो है आप आउटपुट ले लिए। मैं चेक कराया, उसके बाद उनको जो है आवाज़ आना स्टार्ट हो गया। तो फिर मैं रिपेयरिंग कराना बंद कर दी, क्योंकि देखिए खोलिएगा, बांधिएगा, फिर लेके रिपेयरिंग कराइए, फिर स्टॉक बहुत टपटमा था। तो 100 रुपये के अंदर आपका सिंपल तरीके से ये साउंड कार्ड मिल गया और उसके बाद साउंड प्रॉब्लम जो सॉल्व हो गया। अगर आपके लैपटॉप में भी, आपके कंप्यूटर में अगर साउंड नहीं आ रहा है और लगता है आपको कि साउंड कार्ड प्रॉब्लम है या स्टूडियो पिन का प्रॉब्लम है, तो सिंपल लाके 100 रुपये का लाके इसको लगा सकते हो दोस्तों। देख लीजिए शानदार सा है, ये यूएसबी से निकला हुआ है दोस्तों। देखिए मैं प्रयास करता ना वीडियो बना करके आप सब लोग को नया नई चीज़ से अवगत कराता रहूं। ये एक नया प्रॉब्लम मेरे सामने आया था, मैं सोचा इसका वीडियो रिकॉर्ड कर दूं, आपको दिखाऊं। वीडियो अच्छा लगा हो इसको लाइक करिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। दुनिया में बहुत सारे लोग होते हैं ऐसी टेक्निकल चीज़ देखना चाहते हैं, हो सके वीडियो के माध्यम में उनकी थोड़ी हेल्प चला। आपको नमस्कार, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।